ये आपके कानों का टेस्ट है। ऊपर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं उनके साथ साथ आपको एक साउंड भी सुनाई देगा। आपने उस साउंड को ध्यान से सुनना है। आप कहां तक उस साउंड को सुन पाए थे ये कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। आपने वो नंबर लिखना है जहां पर आपको लास्ट साउंड सुनाई दिया। अगर अभी भी आप सुन पा रहे हैं तो आपके कान काफी अच्छे हैं। कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा।